नमस्कार दोस्तों, हम लोग पीके सबसे क्लास पीके सबसे क्लास में आपका स्वागत। दोस्तों बात करेंगे यूपीटीएससी जूनियर असिस्टेंट के टाइपिंग टेस्ट के बारे में। जैसा कि आपको पता है कि 2 बार जो है टाइपिंग टेस्ट यहाँ पे पोस्टपोन कर दिया गया है। अब फाइनली जो आप लोगों की डेट आएगी उस डेट पे जो है आप लोगों का टाइपिंग टेस्ट होगा, ये श्योर हो चुका है। तो दोस्तों मैं यहाँ पे देख सकते हैं आप मैं यहाँ पे फ्री टाइपिंग टेस्ट वेबसाइट बनाया हूँ। इंग्लिश टाइपिंग और हिंदी टाइपिंग दोनों के लिए आप लोग फ्री में पार्टिसिपेट कर सकते हैं और टाइपिंग टेस्ट को आप लोग इम्प्रूव कर सकते हैं। चलिए आपको मैं दिखा देता हूँ कि आप किस वेबसाइट पे जाकर यहाँ पे जो है अनलिमिटेड फ्री टाइपिंग टेस्ट कर सकते हैं। और दोस्तों मैं सभी समय समय पे आप लोगों का टाइपिंग टेस्ट में जो है ऑनलाइन कराऊंगा। तो दोस्तों आप लोग को फ्री टाइपिंग टेस्ट देने के लिए pkonlinetest.com पे जाना पड़ेगा। यहाँ पे आप जाकर जैसे ही आप गूगल में सर्च करेंगे pkonlinetest.com, यहाँ पे देख सकते हैं इस प्रकार से अपडेट आ जाएगा। और यहाँ पे जो है सबसे सेकंड नंबर पे आप देख सकते हैं ऑनलाइन टाइपिंग टेस्ट। आप इस पर क्लिक करेंगे ऑनलाइन टाइपिंग टेस्ट में, तो इस प्रकार से देखिए पेज ओपन हो जाएगा। जो है टाइपिंग टेस्ट हिंदी और इंग्लिश दोनों का जो है यही पेज है। और यहाँ पे दोस्तों नीचे देख सकते हैं, यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ कि ऑनलाइन टाइपिंग टेस्ट, यहाँ आप देख सकते हैं कि इस पर क्लिक हेयर यानी इंग्लिश टाइपिंग टेस्ट और हिंदी टाइपिंग टेस्ट में आप यहाँ पे क्लिक करके इंग्लिश टाइपिंग टेस्ट दे सकते हैं और हिंदी टाइपिंग टेस्ट दे सकते हैं। और दोस्तों फिलहाल में आप लोग जो टाइपिंग टेस्ट दे सकते हैं वो आप नीचे देखेंगे तो प्रीवियस टाइपिंग टेस्ट, ये यहाँ पे आप देख सकते हैं प्रीवियस डेट टाइपिंग टेस्ट पे आप क्लिक करेंगे तो जो भी प्रीवियस मैंने टाइपिंग टेस्ट कराया है, इसके पहले आपको पता होगा इलाहाबाद हाई कोर्ट में पेड अप्रेंटिस और जूनियर असिस्टेंट का मैं यहाँ पे टाइपिंग टेस्ट करा रहा था आप लोगों का। जनवरी मार्च 2018 में आप लोगों को मैं कराया था। इसके बाद 19 में भी कराया था। तो आप यहाँ पे ओपन करके जो है प्रीवियस टाइपिंग टेस्ट दे सकते हैं। और यहाँ पे बहुत सारे टाइपिंग टेस्ट मैंने खुद से बना के यहाँ पे अपलोड किए थे और बहुत सारे लोगों ने पार्टिसिपेट किया। अब मैं यहाँ टाइपिंग टेस्ट दोबारा यहाँ पे चालू कर रहा हूँ। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं मार्च 2018, फरवरी और जनवरी यहाँ पे देख सकते हैं। मार्च में आप क्लिक करेंगे क्लिक हेयर में, तो मार्च में जो भी 31 मार्च तक यानी कि 31 इसमें टाइपिंग टेस्ट मिल जाएंगे। ऐसे ही फरवरी में, ऐसे ही जनवरी में आप लोगों को बहुत सारा टाइपिंग टेस्ट देख सकते हैं आप। जैसे मैंने मार्च 2018 में क्लिक किया तो देखिए मार्च में जितने भी मैंने टाइपिंग टेस्ट कराया है हिंदी और इंग्लिश सभी जो है आप लोगों का यहाँ पे टाइपिंग टेस्ट दे सकते हैं। ऑनलाइन टाइपिंग टेस्ट है। आप लोगों को यूपीटीएससी हुआ, इलाहाबाद हाई कोर्ट जूनियर असिस्टेंट या पेड अप्रेंटिस, इसके बाद यूपीपीसीएल ऑफिस असिस्टेंट में बहुत सारा दोस्तों आप लोगों को टाइपिंग टेस्ट यहाँ पे बेनिफिट मिलेगा। तो आप लोग जरूर पार्टिसिपेट कीजिए। और यहाँ पे क्रूति देव या मंगल फोन दोनों में टाइपिंग टेस्ट दे सकते हैं और इंग्लिश में भी टाइपिंग टेस्ट दे सकते हैं। और आप अपने जो है स्पीड को इम्प्रूव कर सकते हैं। यदि कोई अन्य समस्या आती है तो प्लीज़ आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा, मैं आपको तुरंत उसका सलूशन बताऊंगा। और साथ में दोस्तों इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया हूँ और कमेंट बॉक्स में भी दे दिया हूँ, वहाँ से आप लोग ओपन करके डायरेक्ट टाइपिंग टेस्ट दे सकते हैं। उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद होगा, लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिए, चैनल पे आए तो सब्सक्राइब, इसी प्रकार से आपको अपडेट मिलता रहेगा। जल्दी दोस्तों इस पेज को हम लोग नया अपडेट करेंगे और इसमें रोज़ जब तक लॉकडाउन चलेगा तब तक आप लोग की टाइपिंग टेस्ट फ्री में होगी। और साथ दोस्तों ऑनलाइन टाइपिंग टेस्ट के साथ साथ आप लोगों का और भी टाइपिंग टेस्ट इम्प्रूव किया जाएगा। धन्यवाद।